कफ या कोल्ड हो जाने पर 7 होम रेमेडीज़ ट्राई करें। फर्स्ट, हनी का यूज़ करें, इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है। सेकंड, पेपरमिंट का यूज़ करें, ये आपके सोर थ्रोट को क्लियर कर देगा। थर्ड, सॉल्ट वाटर से गार्गल करें, यह आपके थ्रोट में प्रेजेंट बैक्टीरियाज को मार देगा और रिलीफ भी देगा। नेक्स्ट, आप जिंजर का यूज़ कर सकते हैं या फिर इसका काढ़ा भी बना के पी सकते हैं। इसको लेने से आपको कफ और कोल्ड से बहुत राहत मिलेगी। नेक्स्ट, आप टर्मरिक यूज़ कर सकते हैं, इसमें करक्यूमिन होता है जो एक पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी है। उसके अलावा हॉट फ्लूइड्स का इस्तेमाल करें, जैसे कि गोल्डन मिल्क या फिर हॉट चॉकलेट, टी एंड कॉफ़ी। जितना ज़्यादा हो सके गर्म पानी से स्टीम ज़रूर लें।